सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं आस्थाकाइंड डीएक्स सिरप। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 56 रुपये 35 पैसा। चलिए इसके मैन्युफैक्चरिंग डेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों यह सिरप फरवरी 2020 में बनाया गया है तथा इसकी एक्सपायरी डेट है जुलाई 2021 तक। चलिए इसके कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में डेक्समेथोर्फेन 15 mg, क्लोरफेनिरामाइड मैलेट 2 mg तथा फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। यह सिरप लाइफ स्टार कंपनी द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा खांसी का सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में खांसी को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। सर्दी जुकाम हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। एलर्जी या खुजली हो रहा हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सूखी खांसी हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सांस लेने में दिक्कत होता हो उसमें भी इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं में इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के डोज के बारे में देख लें। इस सिरप को हम अपने बच्चों में उसके वजन और एज के हिसाब से देते हैं। यदि आपका बच्चा 8 से 10 kg के बीच में हो तो उसको 3 से 4 ml दिन में 2 से 3 बार दे, बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में देख लें। तो दोस्तों यदि आपने अपने बच्चे को इस सिरप को दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। घबराहट हो सकता है, दस्त लग सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, थकान महसूस हो सकता है, दिल का धड़कन तेज हो सकता है, कब्ज हो सकता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो तुरंत इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में दमा की बीमारी हो, हृदय रोगी हो, डिप्रेशन का शिकार हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, शुगर का बीमारी हो, मोतियाबिंद हो, तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।